पहले आपने आवाज़ सुनाता हूँ मैं मोर की। सावन के महीने में मोर किस प्रकार से बोलते हैं। ये मोर के पीछे मोरडी बोलती है और चारों तरफ हरियाली रह जाती है। उस टाइम पे बोलती है कोयल। तो कोयल किस प्रकार से बोलती है। और उसके बाद में भगवान के मंदिर में सेवा हो जाती है 4 बजे की, तो शंख की आवाज़ आती है। तो शंख किस प्रकार से बोलते हैं। और जिस आवाज़ में कुत्ता सुन जाते हैं तो कुत्ता भी एक भगवान का नाम ले लेते हैं। तो कुत्ता किस प्रकार से बोलते हैं। उस कुत्ते की आवाज़ नहीं सुन दूसरा कुत्ता दौड़ के आते हैं। तो वो कैसे आते हैं। उस बड़े कुत्ते की आवाज़ सुनकर छोटा पिल्ला आता है। तो छोटा पिल्ला कैसे बोलते हैं। आपस में दोनों को झगड़ा हो जाता है बड़े के और छोटे के। तो वो कैसे होता है। और बकरी की आवाज़, बकरी कैसे बोलती है। और अपने